हो तो समुद्र के अंदर जाके डूबो यारो, किनारों पर क्या रखा है। पानी पूरी खाना हो तो दिलखुश के सामने आके देखो दूसरी जगह से क्या रखा है। दोस्तों आज हम इंडिया की एक ऐसी गोलगप्पे वाली शॉप में आए हुए हैं जहाँ पे भाई आपको टेस्ट तो मिलेगा ही मिलेगा, बट ये है कि आप खट्टा खाओ, मीठा खाओ, तीखा खाओ या फीका खाओ, हंसी के बगैर, स्माइल के बगैर आप बिल्कुल नहीं जाओगे। भाई नमस्कार, कैसे हो? बस भैया जी बहुत अच्छे है। आपको भाई आपकी मोहब्बत हमारे लिए, रायपुर से हम सूरत आ गए। ऐसा है। हाँ, तो क्या खास है जो दुनिया आपको इतना पसंद करती है, वो आज आप देखेंगे। तो देखिए सर सर क्या नाम लिखते हैं पहले आप? हमारा नाम है भैया जी दिलखुश भैया। दिल खुश नाम है जो आपका। पानी पूरी खिला के लोगों का दिल खुश कर देते हैं, हमारा नाम भी दिलखुश है और क्या पानी बात पूरी खिला के लोगों का दिल भी हम खुश कर लेते हैं। बहुत बढ़िया भाई साहब, बहुत बढ़िया। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारा जल जीरा है स्पेशल वाला। जी लो जी जल जीरा वाला। ये लीला लहसुन है। डूबना हो तो समुद्र के अंदर जाके डूबो यारो, किनारों पर क्या रखा है। पानी पूरी खाना हो तो दिलखुश के सामने आके देखो दूसरी जगह से क्या रखा है। हाय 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 हाय, क्या बात है, क्या बात है। तो यहाँ पे हमारे साथ सूरत के कुछ लोग भी है। भाई कैसे हो? मतलब आप लोग यहाँ पे स्पेशली आते हो, हाँ, कैसा लगता है टेस्ट? अच्छा। बढ़िया। भाई तो एंटरटेनिंग इतना कि भाई उनकी स्माइल ही दिल जीत लेती है। ये लो जी खजूर इमली वाला अजमा जम, जिसको खट्टा मीठा बोला जाता है जी। सोने का घड़ा हीरा से भरा, सोने का घड़ा हीरा से भरा, और यारो आपकी याद में मुझे आज पानी पूरी बेचना पड़ा। हाय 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 हाय। भाई इन सब शायरों के पीछे कुछ राज दिल से निकलते हैं। सारी दुनिया से प्यारा लगता है हमारे को गुजरात। हाय हाय हाय, क्या बात है। बात तो सही है भाई, गुजरात से आपको प्यार हो जाएगा अगर एक बार कोई आए तो यहाँ पर, नो डाउट। मैं यहाँ पिछले 7-8 दिनों से हूँ, मेरे को तो लिटरली प्यार हो गया है। भाई लोकेशन बताएंगे, क्या लोकेशन है ये? मोल मोल की साड़ी को कूट कूट के धोता है, और यारो आपकी याद में पानी पूरी हंस हंस कर बेचता है। ओह हंसमुख भाई हो गए ये तो। आए है, क्या बात। दिल खुश, हंसमुख सब बोल सकते हैं आपको। बिहार मॉल मगदला चौकड़ी है, जो तिरंगा वाला, हाँ हाँ, वही चौकड़ी पर कोने पर वीआईपी रोड पर। वीआईपी रोड पे क्या समय रहता है खुलने का? 11 से 11, 11 से 11, सुबह 11 से नाइट को 11 बजे तक। क्या बात है, फिर तो बहुत अच्छा है। मैं भी ट्राई कर लेता हूँ। बहुत बढ़िया मेरी जान, फिर तो हम भी ट्राई करते हैं। और हम दोस्तों को बोलते हैं भाई हमको भी थोड़ा सा दिखा दिया जाए, हम भी खा के देखते हैं। तो दोस्तों एक बार चेहरा दिखा दीजिए हमारा। तो हम ट्राई करते हैं, यहाँ से ऐसे करते हैं, यहाँ तक लीजिएगा। हाँ, ये अपना चेहरा जल जीरा वाला है। ये हमारा लहसुन वाला है। यार आ जाओगे? नहीं, पहले काम कर लो यार। पुदीना वाला है। ये हमारा खट्टा मीठा अजमोला। ये रेगुलर वाला है। मजा आ गया, मजा आ गया। बहुत बढ़िया भाई। भाई अगर दिल खोल के खाना है तो दिल खुश के पास आओ, एंजॉय करो। वीआर सूरत लिखोगे, वीआर मॉल लिखोगे, ऑटोमेटिकली आपको जगह मिल जाएगी। बहुत मज़ा है भाई। एंटरटेनिंग तो है ही, साथ ही बहुत साफ दिल का है। इन्होंने मेरे को और भी बहुत सारी जगह बताई है कि आप सूरत में कहाँ कहाँ जा सकते हैं। दैट इज़ गुड पार्ट। मज़ा आ गया भाई। कैसे लगी वीडियो जरूर बताइएगा, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। लव यू ऑल, टाटा बाय बाय।